बस स्टैंड पर एक छोटा बच्चा घंटों से खड़ा था। बारिश तेज हो रही थी, लेकिन उसके हाथ में पकड़ा स्कूल बैग पूरी तरह भीग चुका था। एक आदमी ने पास जाकर पूछा, बेटा घर क्यों नहीं जा रहे? बच्चे ने मासूमियत से कहा, पापा को लेने आना था, वो अभी तक नहीं आए। आदमी हैरान हुआ, क्योंकि उसी दिन सुबह अखबार में खबर छपी थी, उसके पिता की कल ही एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। अब सवाल ये है, बच्चा किसका इंतजार कर रहा था? अगर आपको दूसरा भाग चाहिए तो कृपया कमेंट करें।